अस्सलाम वालेकुम। अगर सर्दियों में आप नज़ला ज़ुकाम और खांसी से तंग हैं तो आज हम आपको एक ऐसी शरबत बता रहे हैं कि जो आपके नज़ला ज़ुकाम और खांसी को मिनटों में दूर कर देगी और इसके कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होंगे। नाजरीन, फाइटस कफ सिरप फार्मियो कंपनी का तैयार करदा एक हर्बल शरबत है। 550 रुपये इस शरबत की कीमत है। अगर सर्दियों में आप नज़ले की वजह से परेशान हैं, अगर आपके हलक में केरा गिरता है, अगर आपके सांस की नालियां बंद हैं, अगर आपको खांसी के दौरे पड़ रहे हैं, अगर आपका ज़ुकाम रुकने का नाम नहीं ले रहा, तो फिर फाइटस सिरप इस्तेमाल कीजिए। फाइटस सिरप बच्चों और बड़ों दोनों के लिए मुफीद है। ये एक हर्बल प्रोडक्ट है और इसके कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। नाजरीन, अगर आपको सीने में तंगी महसूस हो रही है, अगर आपका बलगम जमा हुआ है, अगर आपको खांसी के दौरे बार बार पड़ रहे हैं, अगर आप सर्दी की वजह से निमोनिया का शिकार हैं, तो फाइटस सिरप एक बेहतरीन दवा है। इसको लेने का तरीक़ेकार ये है, बच्चों के लिए 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम, बड़ों के लिए 2 चम्मच सुबह 2 चम्मच शाम, या डॉक्टर की हदायत के मुताबिक इस्तेमाल कर सकते हैं। फाइटस सिरप का कोई नुकसान नहीं है। ये आप 2 साल से ऊपर तमाम मरीज़ों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। नाजरीन, आखिर में आपको फिर बता दें कि फाइटस सिरप नज़ला, ज़ुकाम और खांसी के लिए एक ज़बरदस्त दवा है। ये शुगर फ्री है, ये अल्कोहल फ्री है, यानी शुगर के मरीज़ भी ले सकते हैं और ऐसे मरीज़ जो कि ब्लड प्रेशर या जिगर के मरीज़ हों, वो भी इस शरबत को इस्तेमाल कर सकते हैं। और मज़े की बात यह है कि ये मिंट फ्लेवर में है। ये शरबत पीते हुए आपका दिल ख़राब नहीं होगा। नाजरीन, अगर आप सर्दियों में अपनी फैमिली को नज़ला, ज़ुकाम और खांसी से महफूज रखना चाहते हैं तो फाइटस सिरप को घर में रखें और अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाएं। शुक्रिया।